गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन। आज हम इंग्लिश में राइट करेंगे साउंड्स ऑफ वोवेल ए। ओके, ये हम लाइव क्लास में भी पढ़ रहे थे बच्चों, पर उस समय टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से हम ये वर्ड नहीं पढ़ पाए थे। देखिए, ए टी, ए जी, ए एन, एन ए एम एम। ओके, हमने प्रीवियस क्लास में सीखा था फोनिक साउंड। देखिए, जैसे बी जो है, बी का अगर अपने को पता है फोनिक साउंड क्या होता है इसका, ब। ओके, क्या आता है ब, तो ब ये क्या है एट, ब को बोलेंगे क्या बे, एट, बैट। ओके, इसी तरह से नेक्स्ट सी का फोनिक साउंड क्या होगा, क एट, कैट। नेक्स्ट इसी तरह से एस का साउंड होगा स, एट, सेट। आर का रे। इसी तरह एफ का साउंड फ, एट, म, एट, न, एट। नेक्स्ट देखिए, बी का मैं इधर भी बता चुकी हूँ, ब, एट, बैट। सी का होता है के, क, ए, कैट, रेड। हमें क्या करना है, फर्स्ट जो लेटर दिया हुआ है उसका फोनिक साउंड निकालना है, फिर हम इस तरह से इनको ब्लेंड करेंगे। टी, ट, टेक, टैक, व, एग, वैग, फ, एक, फैट, ल, ए, लैब। इसी तरह एन, म, एन, मैन, ब, एन, वैन, ट, एन, टैन, फ, एन, फैन, र, एन, रैन, क, एन, कैन, प, एन, पैन, स, एन, सेन। इसी तरह से एम फैमिली के वर्ड भी अपन इसी तरह से ब्लेंड करेंगे। सी का साउंड क, एम, कैम, र, एम, रैम, स, एम, सेम। एफ का साउंड फ, एम, फैन, डी, ड, एम, डैम, ज, एम, जैम, म, एम, मैम। इसी तरह से आप सभी बच्चे क्या करेंगे, इन साउंड वर्ड को ब्लेंड करके अच्छे से रीड करेंगे। इसी से आप आगे क्या करेंगे, अपन अगर हम ए, ई, आई, ओ, यू, ये जो वोवेल होते हैं ना बच्चों, इनके जो वर्ड होते हैं उनको अच्छी तरह से रीड कर पाएंगे तो हम बुक भी रीड कर पाएंगे। ओके, सभी बच्चे ये वर्ड अच्छे से रीड करें।